बेबी मैं आपको बहुत मिस कर रही हूँ। बेबी मैं भी आपको बहुत मिस कर रहा हूँ यार। बेबी अपना बहुत तेज नींद आ रही है यार, कल बात करते हैं यार। ठीक है बेबी, आप सो जाओ, लेकिन आप ना कॉल मत कट करना। अरे बेबी मैं रात को ना खराटे बहुत लेता हूँ यार। तो क्या हो गया बेबी, जिसकी आवाज़ इतनी अच्छी है उसके खराटे कितने अच्छे होंगे। मुझे आपके खराटे भी सुनने हैं। ठीक है बेबी। यार आज तो मैं बहुत ज़्यादा थक गई काम करके। एक तो दिन भर काम करो और रात को इसकी ढै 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 सुनो। का ना अभी काम तमाम कर देती हूँ मैं। कौन है, कौन है? अरे बेबी, वो मैं सोच रही थी ना कि आप दिन भर काम करके थक जाते हो तो आपके पैर दबा दूं थोड़ा। फिर ठीक है, दबाओ।